पुरुक्षेत्र की इस युद्ध भूमी में तुम्हारा स्वागत महारत लिका पांडों को तुम रखो मैं कौरूं के बीच में तिलक्सिस्क के बीच में जो तूटे ना वो रीण मैं सूरज का अंस होके फिर भी हूँ अच्छूत मैं आर वर्त को जीत ले ऐसा हूँ सूत पूत मैं कुंती पुत्र हूँ मगर ना हूँ उसको प्रिय मैं इंद्र मागे भेग जिससे ऐसा हूँ छत्रिय मैं आओ मैं बतलाओं महा भारत के सारे पात्रिये भोले की सारी लिला थी किसन के हाथ सूत्र थे बलसाली बताया जिसे वो सारी राजपूत थे काबिल दिखाया बस लोगों को उची गौत्र के कि सोने को पिगला कर डाला सोन तेरे कंठ में नीची जाती हो के किया बेद का की पठन तुने यही था गुनाह तेरा तुसार्थी का अंज था तो क्यों छिपे मेरे पीछे मैं भी उसी का अंज था उच नीच का या जड़ तो एहनकारी ध्रोन था बीरों की उसकी सूची में अर्जुन के सीवा कौन था माना था माधों को बीर तो क्यों डरा एक लब से माग के अंग उठा क्यों जताया पार्त भब थे रधपर सजाया जिसने किष्ण हनुमान को योधाओं के युध में लडाया भगवान को नंद लाल तेली ढाल पीछे अंजनिये थे नियती कठोर थी जो दोनों वंद निये थे उचे उचे लोगों में मैं ठहरा छोटी जात का खुद से अंजान मैं न घर का न घाट का सोने सा सतन मेरा अभेग मेरा अंग था कर्ण का कुंदल चम का लाल नीली रंग का इतिहास साचे है योधा मैंने पुड था बस एक मजबूरी थी मैं वचनों का सोकीन था अगर न दिया होता वचन वो मैंने कुंती माता को पांडों के खुण से मैं धोता अपने हाथ को साम दाम दंड भेद सूत्र मेरे नाम का गंगा मा का लाडला मैं खाम खा बदनाम था कौरवों से होके भी कोई कर्ण को न भूलेगा जाना जिसने मेरा दुख वो कर्ण कर्ण बोलेगा भासकर पिता मेरे हर किरण मेरा स्वर्ण है वन मेया सोक मैं तु खाली परण है पुरू छेतर के उस मिटी में मेरा भी लवू जिन है देख चान के उस मिटी को कण कण में कण लीन है